ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵਿਨੇ ਹਰੀ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਣ ਦਾ ਵਪਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਪੰਜਾਬੀ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਮਾਈਗਰੈਂਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਅੱਛੀ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਲਿਖ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਲੱਗ ਜੂਗੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ? ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜੰਮੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕਲਾਇੰਟ ਆਉਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਕਲਾਇੰਟ ਆਉਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ 'ਚੋਂ, ਗੁਜਰਾਤ 'ਚੋਂ ਕਲਾਇੰਟ ਆਉਂਦਾ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਨਸ਼ਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੱਚੇ ਮਿਹਨਤੀ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਤਾ ਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੈਨਕੂਵਰ, ਟੋਰੋਂਟੋ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਅੱਜ ਸਮੱਸਿਆ ਵਧੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਬੜੇ ਲਿਮਿਟਿਡ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਟੂਡੈਂਟ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈੱਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ, ਜਿੱਥੇ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਆਪਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਭਾਰਤੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬੱਚਾ ਗਲਤੀ ਕਰ ਬੈਠਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਣ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਘੱਟ ਨੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ 70-80-90% ਨੰਬਰ ਨੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਸਿੱਖਿਆ ਵਾਸਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਚਲੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪਾਰਟ ਟਾਈਮ ਨੌਕਰੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਪਾਰਟ ਟਾਈਮ ਜੋਬ ਕਰਾਂਗਾ। ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੇ ਹੋਰ ਕਈ ਸੁਪਨੇ ਸਾਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਆ। 2-4 ਸਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਬੱਚਾ PR ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਇਹੀ ਇੱਕ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬੀ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਿਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ ਜਲੰਧਰ, ਲੁਧਿਆਣੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇੱਦਾਂ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੈਨਕੂਵਰ, ਟੋਰੋਂਟੋ, ਵਿਨੀਪੈਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹਿੰਦਾ। ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪ੍ਰੈਫਰੈਂਸ ਹੁੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਬ੍ਰੈਮਟਨ ਭੇਜਿਆ ਜਾਏ, ਮੈਨੂੰ ਵਿਨੀਪੈਗ ਭੇਜਿਆ ਜਾਏ, ਮੈਨੂੰ ਸਰੀ 'ਚ ਭੇਜਿਆ ਜਾਏ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ, ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ, ਭੈਣ ਭਰਾ ਉੱਥੇ ਸੈਟਲ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਂਦਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦਾ ਕੰਮ ਹਜੇ 2024 ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਜਿੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਪੂਰੇ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬ੍ਰੇਕ ਨਹੀਂ ਲਾਈ। ਹਾਂ, ਪਿਛਲੇ 15-20 ਦਿਨ ਤੋਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਫਲਾਈਟਾਂ ਬੰਦ ਨੇ, ਬਟ ਇਹ ਫਲਾਈਟਾਂ ਬੰਦ ਨੇ ਟੈਂਪਰਰੀ ਫੇਸ ਹੈ। ਅੱਜ ਜੇਕਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਅਗਲੇ 2-4-5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਓਗੇ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੁਹਿੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਘਰੋਂ ਆਪਣੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦੇ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦਫ਼ਤਰ ਬੰਦ ਕਰਾਏ ਹੋਏ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹੀਏ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸੈੱਟ ਲਾਇਆ ਵਾ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਔਨਲਾਈਨ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਔਨਲਾਈਨ ਹੋਏਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋਗੇ ਸਾਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਹੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਜੋ ਵੀ ਸਮੱਸਿਆ ਵਾ ਤੁਹਾਡੀ, ਇਹ ਸਮੱਸਿਆ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਕਿਉਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਚੰਗੇ ਭਵਿੱਖ ਵਾਸਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਕੀ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ? ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਕੋਰਸ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਲਜ ਮਾੜਾ ਹੁੰਦਾ ਵੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਰਟਸ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹੋਟਲ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦਾ ਕੋਰਸ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਵੀਜ਼ਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਕੋਮਨ ਜੇ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ 'ਚੋਂ 60% ਨੰਬਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ 'ਚ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਾਮਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 60% ਤੋਂ ਘੱਟ ਨੰਬਰ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਕੋਰਸ 'ਚ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ। ਤੁਸੀਂ BA ਕਰ ਲਈ ਹੈ, BCOM ਕਰ ਲਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਬੈਚਲਰ ਡਿਗਰੀ ਕਰ ਲਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਕੋਰਸ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਸੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਚਾਂਸ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਮਾਸਟਰਸ ਲਈ ਦਾਖਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। BA ਤੋਂ ਬਾਅਦ MA ਕਰੀ ਦੀ ਹੈ, MBA ਤੋਂ ਬਾਅਦ PhD ਕਰੀ ਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਟੀਚਰ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਨਰਸ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਰਪੈਂਟਰ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਈ 'ਚ ਨੌਕਰੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ, ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਹੋਏ ਹੋ,
ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਛੱਡਿਆ 5-7-10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੀ ਹੈ, ਕੀ ਉਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਦਾ, ਕੀ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਾਗਜ਼ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬੇਸ 'ਤੇ ਅੱਜ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਆਇਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਬੈਂਡ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਇਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਬੈਂਡ ਓਵਰਆਲ ਹੈਗੇ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ 1 'ਚ 5 ਨੇ, 2 'ਚ 5 ਨੇ, 3-5 ਨੇ, ਬਟ ਓਵਰਆਲ ਤੁਹਾਡੇ 6 ਬੈਂਡ ਹੈਗੇ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲਾ ਲੈ ਕੇ ਆਪਦੀ ਫਾਈਲ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਟਾਈਮ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ, ਅੱਜ ਦੀ ਘੜੀ ਪੈਸਾ ਐਡਵਾਂਸ ਦੇਣਾ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਡਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਰਕਮ ਜੇ ਦੇਤੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਰਕਮ ਫਸ ਜਾਏਗੀ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਵੈ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 1.5 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜਨਵਰੀ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਲਾਲਚ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਊਬਿਕ ਦੇ ਕਾਲਜਾਂ 'ਚ ਅਪਲਾਈ ਕਰਤਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ। ਲੋਕ ਪਹਿਲੀ ਵੇਚ ਕੇ ਪੈਸੇ ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆ ਫਸੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਾਗ ਜਾਗ ਕੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕਲਾਸਾਂ ਲਾ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ ਪਿਆ। ਅੱਜ ਵੀ 25,000 ਸਟੂਡੈਂਟ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਕਿਊਬਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਦੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਰੁਕ ਗਈ। ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਐਡਵਾਂਸ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਇਹ ਕਾਲਜ 'ਚ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵੀ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਇਸ ਟਾਈਮ ਆਪਣੀਆਂ ਬੁਲੰਦੀਆਂ 'ਤੇ ਹੈ, ਹਜੇ ਲੈਵਲ 3 ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆਉਣਾ ਵਾ, ਹਜੇ ਤੀਸਰਾ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਏਗਾ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣ ਲਈ ਇੱਕ ਰਕਮ ਭਰ ਦਿੰਦੇ ਜੇ 12 ਲੱਖ 15 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਅਗਲੇ 2-4-5 ਮਹੀਨੇ ਜਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਕਿੱਥੋਂ ਮੁੜਾਓਗੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਦੁਬਾਰਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾ ਪਾਓਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਕਮ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਫਸ ਗਈ। ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਲੈਣ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕੈਨੇਡਾ, ਸਾਡੇ ਥਰੂ ਫਾਈਲ ਲਾਉਂਦੇ ਜੇ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਟਿਊਸ਼ਨ ਫੀਸ ਕਾਲਜ ਦੀ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਰਾਵਾਂਗੇ। ਜਿਹਨੂੰ ਵੀ ਵੀਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਫੋਨ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣ ਸੰਬੰਧੀ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਲ 'ਚ ਵਹਿਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਟੀਮ ਮੈਂਬਰਸ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀਰ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਕਾਲਸ ਆਉਣਗੇ, ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਜੋ ਉਹਦਾ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੋਏਗਾ ਸਹੀ ਜਵਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਆਂਗੇ, ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਖੱਜਲ ਨਾ ਹੋਵੋ। ਅੱਜ ਸਮੱਸਿਆ ਕੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ, ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਪੈਸੇ ਉਦੋਂ ਲਿੱਤੇ ਜਾਣ ਜਦੋਂ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ। ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਅੱਜ ਤੋਂ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਕਿਆ ਨਾਮ ਆਪਕਾ? ਹਾਂਜੀ, ਕਿਆ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰੋ ਇਹਨੂੰ, 55-60 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ ਹੋਣਗੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀਜ਼ੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਪਾਓਗੇ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਪੀ ਟੀ 'ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਰਿਕਮੈਂਡਿਡ ਇਹ ਹੈ ਕਿ 60 ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਪੀ ਟੀ 'ਚੋਂ, ਜੇ ਘੱਟ ਵੀ ਨੇ ਤਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਤੁਹਾਡੇ 54 ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣ, 54-55 ਨੰਬਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਪੀ ਟੀ ਦੇ ਬੇਸ 'ਤੇ ਵੀ ਆਪਦੀ ਫਾਈਲ ਲਾ ਸਕਦੇ ਜੇ। ਕਿਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਜ ਔਰ ਕੋਰਸ ਲੈ ਰਹੇ ਉਹਦਾ ਆਪਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮੇਲ ਖਾਂਦਾ ਹੋਵੇ,
प्लस टू आर्ट्स की कीती है, होटल मैनेजमेंट का कोर्स नहीं लेना, कोर्स वो लेना जो तुहाडी पढ़ाई दे नाल रिलेटिड है। साडी मुहिम जिहदे तहत असी बच्चों नूं सही जानकारी देने की जिम्मेवारी लैने हां। तुहाडे पढ़ाई च नंबर घट ने, तुहाडे बैंड घट ने, तुसीं किसी फाउंडेशन कोर्स च अप्लाई कर लो, कोई वोकेशनल कोर्स लै लो, कोई रैड सील अकूपेशन दे कोर्स लै सकते जे। हाँ जी, सत श्रीकाल। हेलो जी, की नाम जी तुहाडा? सर बिनेहरी। हाँ जी, बोल रहे जी, दसो की जानना चाहते हो? सर मेरे ना प्लस टू में मैं मतलब सिक्स ईयर का गैप है। प्लस टू में सिक्स ईयर का गैप है? प्लस टू में कितने नंबर है आपके? सर 52 नंबर है। 62। और प्लस टू कौन से बोर्ड से करी आपने? सर हरियाणा बोर्ड से की है, ओपन से। हरियाणा ओपन से करी है। सब्जेक्ट क्या है आपके? आपके बारहवीं में सब्जेक्ट क्या है? सर वो है होम साइंस। होम साइंस, आप कुकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आइल्स किया हुआ आपने? सर अभी पीटी करने की मतलब सोच रहे हैं। आप कोशिश करो, पीटी में आपके 55 नंबर आने चाहिए। हाँ जी सर। अगर आपके 55 नंबर आ जाएंगे, आपको शेफ का कोर्स मिलेगा, कुक का, खाना बनाने का। हाँ जी सर। कुकरी का कोर्स होगा 2 साल का, उसके बेस पे आपको 3 साल का वर्क परमिट मिल जाएगा, फिर आप पीआर अप्लाई कर सकेंगे। ओके सर, ठीक है। जैसे आपका पीटी के स्कोर आ जाते हैं, आप हमारे साथ संपर्क कर लेना। ओके सर, थैंक यू सर। जी धन्यवाद। जो भी तुहाडा सवाल है, असीं नाल दी नाल तुहानूं जवाब देने की कोशिश करांगे। अज कैनेडा सरकार की पॉलिसी है, जेकर तुसीं 2 साल का कोर्स लैंदे हो, तुहानूं 3 साल का वर्क परमिट मिलता है। 2 साल पढ़ोगे, 3 साल तुहानूं वर्क परमिट मिलेगा, उहदे बिटवीन तुसीं नौकरी लभ के पीआर हासिल कर सकते हो। प्रॉब्लम उदों आती है जो तुसी गलत कोर्स लै लेंदे जे। अज हज़ारा ही बच्चा वा मार्केट च जिहदा वीज़ा रिफ्यूज़ होया पिया वा। बच्चे जदों अपलाई करते हैं, किसी के मगर लग के अपलाई कर लेंदे आ। तुसी जो अपनी पढ़ाई च पढ़िया वा बारहवीं दे विच, या जो तुसी कम करते हो, तुहानू उहदे नाल मेल खांदा कोर्स लैना चाहिए। हाँ जी, सत श्रीकाल जी। जी की नाम है तुहाडा? हेलो। हाँ जी, हेलो जी, की नाम तुहाडा? मेरा नाम जसप्रीत है। हाँ जी, की जानना चाहते हो? एक्चुअली मैंने बैचलर की है, बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज। यू हैव डन बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज, ओके। बीएमएस की है, तो मुझे वो कनाडा अप्लाई करना है। ओके, आपने बीएमएस कब करी है? ईयर ऑफ 2015। कब करी है आपने? 2015 ईयर। 2015, उसके बाद क्या किया आपने 6 ईयर? मेरा जॉब है। जॉब किया आपने? हाँ। हाँ जी, आइल्स कर लिया आपने? सॉरी, आइल्स कर लिया आपने इंग्लिश में? क्या बोल रहे हो? इंग्लिश का टेस्ट होता है जी, आइल्स का। आपने आइल्स कर लिया या अभी करना है? नहीं, आइल्स नहीं किया, आइल्स नहीं किया जी। आपको 6.5 बैंड लेने पड़ेंगे आइल्स में, उसके बाद आपका मैनेजमेंट में मास्टर्स में अप्लाई हो जाएगा जी। ओके, बट गैप कितने ईयर का चलता है? गैप चल जाता है मैडम, इफ यू आर वर्किंग देन देयर इज नो इशू, अप टू 10 इयर्स देयर इज नो प्रॉब्लम। 10 इयर्स? यस, इफ यू आर वर्किंग you have at least 10 years gap, still there is no problem in visas. oh, okay, fine, ठीक है जी मैम। once you complete your IELTS, then you can contact us. okay, fine, sure जी, thank you मैम। hello जी, सत श्री अकाल। hello जी, की नाम जी तुहाडा? सर जी, बेनहरी से बात हो रही है। हाँ जी, बोल रहा हूँ जी। सर मेरे को ना स्टडी वीज़ा चाहिए था कनाडा के लिए। अच्छा जी,
मैंने 2019 में अपनी 12th क्लियर की थी सर, मेरे कॉमर्स बैकग्राउंड था जिसके अंदर मेरे 55% मार्क्स थे। 55% ओके जी। हाँ जी, फिर उसके बाद मैंने अपना एक साल का IT में डिप्लोमा किया था जिसके अंदर मेरे 69% थे। ओके। और फिर मेरे पास IELTS जो था उसमें मेरा 1 में 5.5 है और 3 में 6 है। ओवरऑल 6 है, ठीक है। ITI का डिप्लोमा कब किया आपने IT का? सर ये मैंने 12th के बाद ही कर दिया था। कौन से साल में खत्म हुआ ये? 2020 में सर, फिर उसके बाद अपना कोरोना हो गया था शुरू। कहाँ जाना चाहते हैं आप कनाडा में? सर वैंकूवर। हाँ जी, वैंकूवर या टोरंटो अप्लाई होगा। सितंबर इनटेक के लिए अप्लाई करेंगे। हाँ जी, $12,000 से $15,000 इसकी फीस होगी जो रफली 8 लाख रुपए बनता है, और ये पैसे आपको वीजा लगने के बाद देने पड़ेंगे। ओके, $12,000 से $15,000 जी, ठीक है। और सर आपकी वीजा फीस आपकी? ये 1,215,000 आपने देना है, ये वीजा के बाद ही होगा, इसमें हमारी फीस इंक्लूड होती है। अच्छा, तो सर क्या बोलते हैं ये कब से स्टार्ट करते हैं अपने प्रोसेस? आप अपने डॉक्यूमेंट सारे हमें व्हाट्सएप कीजिए, हमारा टीम मेंबर आपसे बात करेगा, सारा काम ऑनलाइन शुरू हो जाएगा आपका। ठीक है सर। कहाँ से बोल रहे हैं आप? सर दिल्ली। हाँ ठीक है, आप ऑनलाइन सारी गाइडलाइंस ले लीजिए, आप अपने डॉक्यूमेंट भेजिए व्हाट्सएप पे, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। ठीक है सर, ठीक है, आप इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे अपने सारे डॉक्यूमेंट भेज दीजिए। जी जरूर, थैंक यू सर, धन्यवाद। जो भी तुहाडा प्रोफाइल है तुसी सानू आपके व्हाट्सएप पर भेज सकते जे, कि तुहाडा वीज़ा 2-4 बारी अप्रूव हो चुका है, दिस इज द राइट टाइम जो तुसी अप्लाई करके वीज़ा ले सकते हो। हाँ जी, सत श्री अकाल। अज समस्या की है, अज पहला पैसे नहीं देना चाहता, हर कोई चाहता है कि असी पैसे उदों दईए जदों साडा वीज़ा लगे। हाँ जी, सत श्री अकाल। हाँ जी, की नाम है जी तुहाडा? जी सत श्री अकाल जी, विनय बोल रहे हैं, दसो की जानना चाहते हो? रिपोर्ट हो रहे हैं। हाँ जी, दसो की जानना चाहते हो? लड़की आई उन्होंने ना एक बार रीडिंग जो साढ़े पास की बात की सारे छे थी। ठीक है जी, तो उन्होंने याद से की हुई थी तकरीबन 83% नंबर में। डिप्लोमे वीजा आ जाएगा, इस नंबर से व्हाट्सएप से आपके सारे कागज सेंड करो, असीं तुहानूं दुबारा फोन कर दे। मेरा नाम अनमोल है। अनमोल की जानना चाहते हो? सर मैं ये जानना चाहता थी कि सर मैं 2020 के प्लस टू करी अपनी। हाँ जी। मेरे सर 72% ने CBSE च। वेरी गुड, बहुत कॉमर्स स्ट्रीम है जी मेरी। ठीक है जी। सर मैंने IELTS भी करी है, मेरे ओदे विच ओवरऑल 6.5 ने जी, इक च 5.5 ने। हां जी, BBA वास्ते अप्लाई कर देने आ, यूनिवर्सिटी ऑफ मैनिटोबा च दाखला आ जाऊगा तुहाडा, 70% नंबर चाहिए होंदे उथे। अच्छा सर, मैं एक्चुअली हंबर कॉलेज वास्ते देख रहा सी, तां उत्थे भी अप्लाई कर सकदे हां जी? कॉलेज नूं 6 सीट चाहिए होणगे, तुसीं यूनिवर्सिटी अप्लाई कर लो, यूनिवर्सिटी च वीजा आ जाऊगा तुहाडा। अच्छा सर, सर कोई रिफ्यूजल दा चांस? सर कोई चांस नहीं, तुसीं पैसे भी वीजा लगन तों बाद देने हुंदे आ यूनिवर्सिटी च। अच्छा सर, ठीक है सर, थैंक यू सो मच सर। हां जी, थैंक यू, तुसीं कॉल करो सानूं, आप दे सारे कागज सेंड करो व्हाट्सएप ते। ओके ओके जी। हाँ जी, सत श्री अकाल। हेलो। हाँ जी, की नाम जी तुहाडा? हेलो। हाँ जी, मैं योगेश बोल रहा हूँ करनाल हरियाणा से। जी पूछिए, क्या जानना चाहते हैं? हाँ जी सर, मैंने प्लस टू करी है 8 से। हाँ जी। और मेरे 65% है। ठीक है जी। और
हाँ जी, अभी मैंने आईएलटीएस का एग्जाम किया है, तो मेरे ना ओवरऑल कितना है, दो मटेरियल में मेरे 5.5 है। ठीक है जी, तो ये पूछना था कनाडा के लिए। आपका दाखला बैचलर डिग्री में होगा, 3 साल की डिग्री होगी, 12,000 से 15,000 डॉलर आपकी फीस होगी, और ये पैसे आपने वीजा लगने के बाद देने। ओके सर, ये कहाँ एडमिशन, मतलब बैचलर मेरा यूनिवर्सिटी बैचलर में आपको होगा या यूनिवर्सिटी में होगा, या विनीपेग में होगा, या वैंकूवर या टोरंटो में? अच्छा, तो सर या तो मेरे आईलेट में कम ये है बैंड मेरे, तो यूनिवर्सिटी में हो जाए, हो सकता है। बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ हैं जो आपको एक्सेप्ट कर लेंगी, कुछ एक यूनिवर्सिटियाँ 3 महीने का इंग्लिश कोर्स लगा देती है आपको। कौन सा कोर्स लगाते हैं सर? इंग्लिश, इंग्लिश का कोर्स होगा, पहले 3 महीने आपको इंग्लिश पढ़ाएंगे वहाँ पे। अच्छा, तो वो ये ड्यूरेशन कितने, 3 ईयर्स का होगा? 3 ईयर की बैचलर होगी। अगर आप किसी वोकेशनल कोर्स में जाना चाहते हैं तो किसी प्राइवेट कॉलेज में भी आपका वीजा हो जाएगा, उसमें 1 साल का कोर्स रहेगा। अच्छा, नहीं प्राइवेट में नहीं सर। एक सर ये पूछ रहा था मुझे, जो एक बार आपने कल या परसों बताया था कंकोडिया यूनिवर्सिटी एडमिशन में, हाँ जी, उनकी रिक्वायरमेंट होती है 5.5 बैंड चाहिए उनको ईच मॉड्यूल में, 6 बैंड ओवरऑल चाहिए, $13,500 फीस है उनकी। अच्छा, तो फिर मेरा वहाँ किसी बैचलर में हो सकता है? हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। 60% नंबर चाहिए आपके, ऑलरेडी नंबर हैं। कंकोडिया यूनिवर्सिटी एक सरकारी यूनिवर्सिटी है, वहाँ अप्लाई कर लीजिए, वीजा रिफ्यूज नहीं होगा आपका। अच्छा, वीजा रिफ्यूज नहीं होगा सर? नहीं होगा, लग जाएगा वीजा आपका। अच्छा, तो सर मेरे को कोर्स कौन सा मिलेगा बैचलर्स में? आपके पढ़ाई के हिसाब से मिलेगा, आपने क्या किया हो, सब्जेक्ट क्या आपके पास प्लस टू में? मेरे तो सर ज्योग्राफी है, इंग्लिश है, हिस्ट्री, बैचलर ऑफ आर्ट्स मिल जाएगा। अच्छा, बैचलर ऑफ आर्ट्स जी। आप कंकोडिया यूनिवर्सिटी की वेबसाइट खोलिए, वहाँ पे सारी डिटेल दी हुई है यूनिवर्सिटी ने। अच्छा सर, जो एडमिंटन में है। हाँ जी, हाँ जी, आप चेक कर लो, ना समझ लगेगी हमें दोबारा कॉल कर देना। ठीक है, आपका अगर नंबर ना लगे आप व्हाट्सएप पे डॉक्यूमेंट भेज देना, हमारी टीम आपसे खुद बात करेगी। ये इसी नंबर पे? हाँ, इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे आप अपने डॉक्यूमेंट सेंड कर देना। हम अपने डॉक्यूमेंट जो एकेडमिक है सारे सेंड कर देते हैं। हाँ, आपके 10th 12th और आईएलटीएस का सर्टिफिकेट भेज देना। हेलो, हाँ जी, सत श्री अकाल। नमस्कार जी, मैं दिल्ली से बोल रहा हूँ जी। क्या नाम साहब आपका? मेरा नाम सुनील है, मैं दिल्ली से बोल रहा हूँ जी। सुनील जी, क्या जानना चाहते हैं? मेरा बेटा 12th के बोर्ड के एग्जाम की वेट कर रहा है। अच्छा जी, उसके बाद बोर्ड के बाद मैं उसको कनाडा भेजना चाह रहा हूँ, तो मैं जानना चाह रहा था कि फीस स्ट्रक्चर क्या रहता है और कैसे, मतलब कहाँ से कहाँ तक का फीस स्ट्रक्चर रहेगा उसका? सर 12,000 से 15,000 डॉलर फीस होती है 1 साल की। 1 साल की? पहले साल आपको फीस सारी भरनी पड़ती है 1 साल की जी। जब साल खत्म हो जाएगा फिर बच्चा वहाँ पे 6 महीने की फीस दे सकता है। ओके ओके, इसमें बच्चे के प्लस टू में 60% नंबर होने चाहिए और आइल्स में 6 बैंड होने चाहिए। ठीक है, ठीक है जी। तो अभी जैसे अभी 12th के बोर्ड के एग्जाम डिले हो रहे हैं जी, तो उसकी वजह से एडमिशन भी डिले होएगा फिर? सर एडमिशन कभी भी डिले नहीं होता, अगर आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं, आपने पढ़ने जाना, आप 1 साल पहले अपनी एडमिशन शुरू कर देते हैं। ओके ओके, आपके बच्चे का जो दाखिला होगा वो 11वीं क्लास के बेस पे होगा, 12वीं के आपके स्कूल वाले आपको प्रोजेक्टेड स्कोर लिख के दे देते हैं भी कितने स्कोर आएंगे इसके। ओके ओके, जो आपकी एडमिशन होती है वो कंडीशन होती है, अगर आप पास होंगे तो वो आपको क्लास में बैठने देंगे। ठीक है, तो काम 1 साल पहले शुरू हो जाता है, जब बच्चा 11वीं पास कर लेता है तभी काम शुरू हो जाता है सर। ओके ओके, अभी तो जैसे हमने पहले प्रोसेस चालू नहीं किया, अब जैसे प्रोसेस चालू करते हैं तो सितंबर इंटेक में जाएगा? बहुत लेट हो चुके हैं सर, आप लेट हो चुके हैं, कोशिश कीजिए अगर अभी भी कर लें चालू, नहीं तो आपका जनवरी इंटेक हो जाएगा। ठीक है, आप खुद गूगल पे बैठ के सर्वे कीजिए, सारा कुछ सर्च कीजिए, बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ हैं जो अभी भी एप्लीकेशन ले रही हैं सितंबर इंटेक के लिए, आप वहाँ पे कंडीशनल एडमिशन अप्लाई कर दीजिए। ओके ओके, ठीक है धन्यवाद, ठीक है सर, मैं आपके ऑफिस में करता हूँ। हाँ प्लीज सर। हेलो जी, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल जी, सर जी ना जी, थोड़ा
मेरा शिवराज सिंह है जी। जी शिवराज जी की जानना चाहते हो? मैं जी बच्चे का पीजी बारे पूछना सी, अच्छा पीजी बारे कनेडा दे बारे। हाँ जी पूछो जी। उन्होंने प्लस टू करी है जी आर्ट्स नाल। अच्छा जी। हाँ जी 82% नंबर है उन्होंने, तो गल कर भी आई लट चो 2 चो 6 बैंड उन्होंने, 2 चो 5.5 है जी। अच्छा जी, इन यूनीवर्सिटी अपलाई कराओ जी, एडमिंटन कनकोडिया यूनीवर्सिटी 6 बैंड से बैचलर डिग्री दाखिला हो जाता जी उ। अच्छा जी। 13,500 फीस है। हाँ जी। पैसे वीजा लगन तो बाद लग जाएंगे जी। अच्छा जी ठीक है जी, मतलब संभावना है कि वीजा आने की? हाँ जी लग जूगा जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जे किसी कॉलेज करोगे, कॉलेजों नु 6 ईच चाहिए होंगे, यूनीवर्सिटी च चंगे नंबरों से दाखला होंगे जी। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਜੀ। ਉਹ ਤਾਂ ਪੇਪਰ ਵੀ ਭਰਿਆ ਸੀ ਦੁਬਾਰਾ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦਾ ਕਰਕੇ, ਉਹ ਪੇਪਰ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਕਿਰਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਪੇਪਰ ਦੇਣਾ ਸੀਗਾ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਤੇ ਨਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ, ਤਾਂ ਪੇਪਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਹਦੇ ਚਾਇਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਹੜਾ ਵੀਜ਼ਾ ਮਿਲਦਾ ਵੀਜ਼ਾ 12ਵੀਂ ਦੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਮਿਲਦਾ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੇ 82% ਨੰਬਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਲਾ ਲਓ ਇਹਨੂੰ ਕੇਸ ਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਜੀ ਠੀਕ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਈ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਬੋਲਦਾ ਇੱਥੋਂ ਸਰ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੰਮ ਕਰਵਾਏ ਆ, 2 ਛੋਟੇ ਬ੍ਰਦਰ ਦਾ ਕਰਵਾਇਆ ਜੀ ਸਟੱਡੀ ਦਾ, ਇੱਥੋਂ ਬਿਆਸ ਤੋਂ ਬੋਲਦਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਦੱਸੋ ਹੁਣ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਜੀ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਰਿਜ ਹੋਈ ਆ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਂਡ ਆਏ ਆ ਓਵਰਆਲ 6 ਕਾਗਜ਼ ਭੇਜੋ, ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਜੀ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਪੇਪਰ ਹਾਂ ਜੀ ਲਾਇਓ, ਤੁਸੀਂ WhatsApp ਤੇ ਕਾਗਜ਼ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿਓ ਜੀ। ਹਲੋ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹੈਲੋ ਹਾਂ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਹਾਂ ਜੀ ਕੌਣ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ? हेलो सत श्री अकाल। हेलो हाँ जी सत श्री अकाल जी। जो भी तुहाडा सवाल है, जो तुहाडा नंबर लग जाता है सानू, आपका कंसर्न दसो, तुसी की जानना चाहते हो, केड़ी चीज़ है तुहानू जिहड़ी अज रोकदी पई है अपलाई करन तों, की वहम है तुहानू? तुहाडे हर सवाल का जवाब देंगे, साडे कोल इक तजर्बा वा जिहदे बेस ते बच्चे ने फायदा लिया। हाँ जी सत श्री अकाल। हेलो जी, मेरा नाम विनय है जी, दसो की जानना चाहते हो? कनाडा के बारे में। कनाडा के बारे में जानना चाहते हैं, क्या नाम है आपका? हेलो जी, क्या जानना चाहते हैं? सर मुझे कनाडा जॉब के लिए जाना है, लेकिन मेरा एज 32 है। हाँ जी, नहीं आप नहीं जा सकते जी, हम जॉब करने के लिए नहीं भेजते जी, हम पढ़ने के लिए भेजते हैं जी। ਜਿਸ ਵੀ ਵੀਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੇ ਸਟੱਡੀ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ 'ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵੀਰ ਸਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਕਾਲ ਨਾ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਹਾਂਜੀ ਨਾਂ ਦੱਸੋ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਕੌਣ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਅਨੰਤ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। अनंत बोल रहे हैं, अनंत जी कहाँ से बोल रहे हैं? सर मैं उत्तराखंड से बोल रहा हूँ जी। क्या जानना चाहते हैं जी? सर बेसिकली मैंने ना अभी 10 अप्रैल का एग्जाम दिया था आईएएस का, और मेरे बैंड जो है वो 6.5 नॉट लेस देन 6 है मेरे। बहुत अच्छे हैं जी, क्या जानना चाहते हैं? सर मैं कनाडा के लिए अप्लाई करना चाह रहा था, सरी या वैंकूवर में जाना चाह रहा था मैं। पढ़े कितना हुए जी आप? मैंने ग्रेजुएशन कर रखा है 2019 में, बीकॉम ऑनर्स किया था। वेरी गुड जी, बहुत अच्छे आया जी। क्या किया 2 साल आपने गैप के दौरान? सर गैप के दौरान मैंने एक बेसिकली मैं जॉब कर रहा था दिल्ली में, वहाँ पे तो मैंने 9 मंथ्स का जॉब कर रहा था, उसके बाद 9 मंथ्स के बाद मैंने छोड़ दिया, तो उसके बाद का मेरा गैप है।
नाइन मंथ जॉब करके हाँ उसके बाद मैंने छोड़ दिया था। मैंने 2020 में तक जॉब किया, उसके बाद मैंने कुछ नहीं किया जी। तो कहाँ जाना चाहते हैं कनाडा में? कनाडा में मैं सरी या वैंकूवर के लिए देख रहा था जी। और एक इशू मेरा इसमें ये था कि मेरे जैसे टेंथ में मेरे जो टेंथ में मेरे जो मार्क्स हैं वो 45% हैं। कोई बात नहीं, आपके बीकॉम में कितने नंबर हैं? बीकॉम में मेरी 70% है और ट्वेल्थ में मेरी 80% है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अप्लाई कीजिए, एक साल का कोर्स ले लीजिए पीजी कोर्स, उसके बेस पे आपको एक साल का वर्क परमिट मिल जाएगा। ओके, और मेरा जो गैप है उस गैप से तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा? कोई गैप नहीं है साहब, इतना गैप चल जाता है आराम से, आप वरीड मत होइए, आपका वीजा आ जाएगा। अच्छा अच्छा, एक साल का गैप कवर हो जाता है आराम से? हो जाएगा, आप हमारा ऑफर लीजिए, हम 12,000 से $15,000 लेंगे आपसे, वीजा लगने के बाद लेंगे, MBA के कोर्स में आपका दाखला हो जाएगा वैंकूवर में। ओके, अकाउंटेंसी का कोर्स मैं कंटिन्यू करूंगा जैसे मेरा अकाउंटेंसी में नहीं करना आपको, आप बीकॉम कर चुके हैं, आपको पीजी कोर्स लेना है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा लेना पड़ेगा आपको। अच्छा अच्छा, पीजी का कोर्स लेना पड़ेगा मुझे? हाँ, नहीं तो वीजा रिफ्यूज हो जाएगा अगर आप अकाउंटिंग के चक्कर में पड़ गए तो। ओके ठीक है ठीक है, मतलब मैं पीजी के कोर्स के लिए जाऊंगा, मास्टर्स में करेंगे तो वीजा आएगा, नहीं तो वीजा रिफ्यूज हो जाएगा। अच्छा, नहीं तो वीजा रिफ्यूज हो जाएगा जी। ओके, बाकी गैप का और उसका तो कोई इशू नहीं है? कोई इशू नहीं है, आप व्हाट्सएप पे अपने डॉक्यूमेंट डालो हमें, हमारी टीम आपसे अभी बात करती है। ओके, व्हाट्सएप सर यही नंबर से इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे आप डॉक्यूमेंट डालिए। ओके ठीक है जी, धन्यवाद। हाँ जी, सत श्री अकाल। सर एक्चुअली मैंने वीजा लगवाना था बाहर का। कितना पढ़े हुए हैं आप? टेंथ भी ट्वेल्थ चाहिए, बारहवीं पास हो और 6 बैंड आइल्स में हो तो वीजा लगता है जी। अदरवाइज इसके अलावा डिप्लोमा या वर्क वीजा कोई नहीं? हम लोग सर उसमें डील नहीं करते, हम सिर्फ स्टडी वीजा के लिए भेजते हैं। और स्टडी वीजा के लिए आपकी 12वीं क्लास होनी चाहिए और आपके पास आइल्स में 6 बैंड होने चाहिए। जिन्हें भी वीर भैन भरा तुसी ये प्रोग्राम देखते हो तो बहुत बहुत धन्यवाद, साड़ी कोशिश होंगी है सारी की सारी काउंसलिंग तुहानू घर बैठिया दईए, अज माहौल नहीं हैगा दफ्तर के विच आन दा, इस करके बेनती है तुहानू सारे वीर भैन भरावां नू सारी की सारी जानकारी साडे कोलों तुसी कॉल दे थ्रू। हाँ जी, सत श्री अकाल। हेलो, हाँ जी सर जी, नमस्कार। नमस्कार जी, क्या नाम आपका? राजन है, राजन पटेल। राजन पटेल गुजरात से बोल रहे हैं जी। जी जी, जय श्री कृष्णा, बताइए क्या जानना चाहते हैं? सर जी, मैं स्टूडेंट वीजा के बारे में, कनाडा के बारे में जानना चाहता हूँ। हाँ जी, कितना पढ़ाई किया हुआ आपने? सर मैंने हाई स्कूल किया हुआ है 2010 में। 2010 में, उसके बाद क्या किया आपने? उसके बाद मैं कंस्ट्रक्शन फील्ड में एज ए सुपरवाइजर काम करता हूँ। वेरी गुड, आपने आइल्स का एग्जाम दिया इंग्लिश का कि नहीं दिया अभी? जी मैंने अभी तीसरे महीने में आइल्स तो नहीं लेकिन पीटी दिया। पीटी में कितना नंबर आया आपका? पीटी में ओवरऑल 69 था जी। बहुत अच्छा है, बताइए क्या जानना चाहते हैं? जा सकते हैं आप, आपको कंस्ट्रक्शन सुपरवाइजर के कोर्स में वीजा मिल जाएगा। हाँ, तो मेरा यही सवाल है कि मैंने मेरी 12वीं करी थी 2010 में जी, इसमें मेरे 50% थे साइंस स्ट्रीम में जी, तो मुझे स्टूडेंट वीजा में कनाडा में कुछ पॉसिबल हो सकता है क्या? आराम से हो जाएगा भाई साहब, आप ये देखिए आप वर्किंग हैं, आप एक प्रोफेशनल हैं, आपको जो वीजा मिलेगा आपके बायोडाटा के बेस पे मिलेगा जी। आप अपना पीटी का स्कोर और अपना सीवी, जो आप काम करते हैं, आपका बायोडाटा हमें व्हाट्सएप पे भेजिए, हम उसको स्टडी करके आपको बताते हैं कौन कौन से कोर्सेज में आपको दाखला हो सकता है। अगर आपका किसी ढंग की कॉलेज में दाखला हो जाएगा तो वीजा की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी जी। उस सर जी, मैंने यहाँ पे क्या है, दो तीन कंसल्टेंट्स के पास मैंने जांच करी थी तो उन्होंने सबने मुझे यही बोला कि आपका जो ये स्टडी गैप है ना वो बहुत ज्यादा हो जाता है। कुछ नहीं होता साहब, हम लोग रोज यही काम करते हैं, आप सारी उम्र कंस्ट्रक्शन का काम करें, बताइए कोई काम इम्पॉसिबल थोड़ी होता है।
जो आदमी काम जानता है उसका रोज का काम होता है ना जी। कोई टेंशन मत लीजिए, आप अपने डॉक्यूमेंट भेजिए, सीवी भेजिए, मैं सारा चेक करके आपको दोबारा फोन लगाता हूँ। हाँ जी सत श्रीकाल। हाँ जी सत श्रीकाल जी। जी पंडित की नाम बता। एक कंफर्म करना थी कि डिस्टेंस अज के बैचलर हो गए जो डिस्टेंस जिन्हें किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी तो जी ते ओ एक्सेप्टेबल आ जी अगर किस साल की तेरे बैंड रिक्वायरमेंट वधी और 6.5 हो गए थे। पूरी कनाडा च किसी भी तरह की तुसी ओपन स्कूलिंग की है, डिस्टेंस की है, प्राइवेट कॉरेस्पोंडेंस सारी जगह चलती है जी, स्टडी वीजे च कोई रोक नहीं है। हाँ जी सत श्रीकाल जी। जी की नाम तुहाडा? हाँ जी मेरा नाम पंकज है जी। जी पंकज जी की जानना चाहते हो? हाँ जी मैं दिल्ली से बात कर रहा हूँ जी, मेरे को पूछना था जी, मैंने ना प्लस टू किया जी पिछले साल। अच्छा जी कितने नंबर आए आपके? मेरे 68% है जी। बहुत अच्छे नंबर है जी। आइल्स कर लिया आपने? हाँ आइल्स कर लिया, मेरे ओवरऑल तो 6 है। हाँ जी। एक में जैसे एक में 6.5 है, 6 है, 2 मटेरियल में मेरे 5.5 है सर। हाँ जी बैचलर डिग्री के लिए अप्लाई करिए यूनिवर्सिटी में, वीजा आ जाएगा आपका। मेरे को सर ये पूछना था, मेरे को किसी हमारे रिलेटिव ने गाइड किया था, यहाँ मेमोरियल यूनिवर्सिटी है कनाडा में। मेमोरियल यूनिवर्सिटी? हाँ जी मेमोरियल यूनिवर्सिटी है, उसकी फीस बहुत कम है। हाँ जी सर तो वहाँ मेरा एडमिशन हो सकता है सर इस बेस पे? उसकी आइल्स रिक्वायरमेंट चेक करनी पड़ेगी, जितना मुझे याद है उनको 6 ईच बैंड चाहिए। 6 ईच चाहिए उनको। आप एडमिंटन के अंदर है कंकोडिया यूनिवर्सिटी, वहां अप्लाई करो, वो 2 पे 5.5 पे एडमिशन दे देंगे आपको। एडमिंटन कहाँ है सर? एडमिंटन अल्बर्टा के अंदर है जी। अच्छा सर वहां पे हो जाएगा वीजा आपका, डिप्लोमा में उसमें बैचलर डिग्री में कर लेना आप। जी जी आप व्हाट्सएप पे हमें अपने डॉक्यूमेंट भेजो, सारे डॉक्यूमेंट चेक करके मैं आपको दोबारा फोन करता हूँ। अच्छा इसी नंबर पर? हाँ जी इसी नंबर पे आप व्हाट्सएप के थ्रू अपने डॉक्यूमेंट भेज दीजिए। हेलो। हाँ जी सत श्रीकाल। सत श्रीकाल सर जी, कैसे हो जी? ठीक हूँ मैडम, कौन बोल रहे हैं जी? हाँ जी सर मैं दिल्ली से बोल रही हूँ, मेरे बेटे ने एक्चुअली कनाडा के कॉलेज में एडमिशन लिया हुआ है। हाँ पाथवे प्रोग्राम के थ्रू। अच्छा जी। हाँ जी एक पाथवे प्रोग्राम होता है सर, आपको पता होगा। हाँ जी हाँ जी, तो सीबीआई कॉलेज है पंजाब में। हाँ जी हाँ, तो उसने वहाँ से एक साल कंप्लीट किया हुआ है जी, वाटरलू यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कॉलेज है। हाँ जी। कोनेस्टोगा कॉलेज से। तो अब इसका मतलब सेकंड ईयर इसको वहीं करने जाना था, लास्ट ईयर इसने 2019 में 12th पास आउट की थी। ठीक है जी। तो 2019 और 2020 में इसने एक साल का डिप्लोमा यहाँ से कर लिया। ठीक है। आईटी में कंप्यूटर साइंस में। जी जी। तो अब हाँ जी, तो अब क्या है कि इसने आईएलटीएस दिया, इसमें इसके ओवरऑल तो 6 रैंड है पर ईच नहीं है, एक सब्जेक्ट में इसके 7.5 है राइटिंग में। जी जी। और दाखियों में एक में 6.5 है और 2 में 6 है। जी मैडम। हाँ जी तो सर अब इसका हमें ये इश्यू आ रहा है कि इसका वीजा लगेगा या नहीं लगेगा? देखिए आप कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं, कॉलेज की रिक्वायरमेंट होती है 6 ईच बैंड की। हाँ जी। आप यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर लीजिए, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, वीजा हो जाएगा। अच्छा सर एक्चुअली हमने इसकी ना सेकेंड ईयर की फीस भी भरी हुई है। देखिए अगर तो भरी हुई है फिर आपको 6 ईच लेके लगाना चाहिए, क्योंकि वैसे वो कॉलेज आपको एडमिशन ही नहीं देगा जी। ओके। आप कोशिश कीजिए 6 ईच बैंड ले लीजिए फिर अप्लाई करना, ऐसे मत करना जी आप। ओके ओके सर। तो सर फिर हमें उसकी फीस भी वापस मतलब मंगवानी? हाँ जी फीस वापस मंगवा लीजिए, फीस में कोई प्रॉब्लम, फीस वापस मिल जाएगी आपको। फीस तो सर वो पूरी वापस नहीं देते, कहते हैं कि 40% ही वापस देते हैं। वो आपको चेक करना पड़ेगा जी, जब आपकी रिफंड पॉलिसी क्या है, जब आपने एडमिशन लिया होगा आपको सारी रिफंड पॉलिसी दी होगी जी उन्होंने।
हाँ जी तो आपको वहीं से चेक करना पड़ेगा जी जहाँ फीस दी आपने। ओके मैं आपको उसके डॉक्यूमेंट सेंड करूँ सर अगर आप देखें। हाँ जी हाँ जी आप मुझे डॉक्यूमेंट व्हाट्सएप पे भेजिए मैं चेक करके आपको कॉल करता हूँ। ठीक है सर मैं आपको ओके। हाँ जी सत श्रीकाल जी की नाम है जी थोड़ा। सो वंस अगेन थैंक यू वेरी मच तुसी इन्ना प्यार देंदे जे सानू तुहाडे सवाल साढ़े लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। तुहाडा एक एक सवाल कई बच्चों की जिंदगी चेंज करता है जो तुसी कोई सवाल पूछते जे तुहाडे उस सवाल के नाल स्टूडेंट्स नू बहुत बेनीफिट होंगे। तुसी लाइव के जरिए साढ़े नाल जुड़ो सानू कॉल करो साड़ी कोशिश होएगी तुहाडे सवालों के सही जवाब दिए। समस्या बहुत वड्डी है दो चो साढ़े पांच ने तुहाडे दो मॉड्यूल चो साढ़े पांच ने ओवरऑल छे बैंड है। डर लगता पे कितना अप्लाई होएगा हर कोई डरता है कि साढ़े पैसे ना फस जान कनेडा अप्लाई करन दा सीधा जा फार्मूला साल की फीस तारनी पैनी है। जे दो चो साढ़े पांच बैंड वाला फीस तार रहा वै और वीज़ा नहीं लगता तो जिहड़ा नुकसान होएगा लख डेढ़ लख रुपये का कौन जरेगा। असी लवांगे सारे पैसे बाद चो इस करके डरना नहीं सानू कॉल करो और आपका सवाल पूछो। हाँ जी सत श्रीकाल जी की नाम तुहाडा। अभिषेक है मेरा नाम। अभिषेक की जानना चाहते हो। हेलो हाँ जी अभिषेक की जानना चाहते हो तुसी। तुहाडी आवाज़ नहीं साफ आ रही दोबारा बुक कर लोगे कॉल तुसी। हाँ जी सब तो ज़्यादा जरूरी की अज कि करोना के दौरान थोड़े पैसे सुरक्षित रहन। अज डेढ़ साल हो गया 25 to 30 हज़ार स्टूडेंट आपके पैसे उड़ीकता पाया कनेडा जाने की राह देखता पाया। पूरे भारत चो बच्चों ने मॉन्ट्रियल सूबे दे विच घट फीस करके अप्लाई करता कि मॉन्ट्रियल के कॉलेजों की $2,000 फीस घट है उत्थे वीकेंड की क्लास है उत्थे अप्लाई कर लेने हैं। कनेडा की सरकार ने क्यूबिक सरकार ने मॉन्ट्रियल के 10 कॉलेजों पर रोक ला दी फाइलां अंबैसी च पईआं बच्चों ने पैसे तारे हुए हैं पैसे कॉलेजों के कोल किसी की जमीन विक गई है किसी नूं ब्याज पै रहा है पता नहीं कदों पैसे वापस मिलने हैं कदों कनेडा जा होना। इस करके मेरी बेनती है भी पैसे पहला देने वाले काम चो थोड़ा जा पिछे रहो असी सारे पैसे बाद चो लेने हैं पर साड़ी कोशिश होंदी है कि तुहाडा वीज़ा सिरे जरूर चढ़े। इस करके सानू कॉल करो सानू वट्सएप करो इस नंबर पर असी पैसे उदों लेने हैं जदों तुहाडा काम हो जाना और पैसे किन्ने लगने हैं 12,000 तो लैके $15,000 तक कॉलेजों दी फीसां होंदियां। कोरोना के दौरान अपने पैसे की राखी करो अपने माँ बाप की मेहनत की कमाई का ख्याल रखो कितने वो जाया ना हो जाए। हाँ जी सत श्रीकाल जी की जानना चाहते हो जी। सर मैं अभिषेक बोल रहा हूँ सर हरियाणा से। हाँ जी अभिषेक जी सर मैं प्लस टू एटीन में पास आउट हूँ सर जी हरियाणा बोर्ड से जी। तो सर मैं पीटी के मेरे 57 स्कोर है सर। हाँ जी प्लस टू में कितने नंबर है आपके पूछ रहा हूँ। प्लस टू में सर मेरे 74% है सर। ठीक है अच्छे है नंबर अप्लाई कर लीजिए आ जाएगा वीजा आ जाएगा सर वीजा। हाँ जी आ जाएगा कोई बैंक है सर मेरी आप वैंकूवर टोरंटो कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं। क्या सर सॉरी वैंकूवर या टोरंटो में कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं। आप इस नंबर के व्हाट्सएप पे अपने डॉक्यूमेंट हमें सेंड कर दें हम लोग सारे डॉक्यूमेंट असेस करके आपको दोबारा कॉल करेंगे। क्या होगा सर मेरा क्या पूछ रहे हैं एक्सपेंस खर्चा क्या होगा सर खर्चा। $12,000 से $15,000 तक फीस है कॉलेज की और ये पैसे वीजा लगने के बाद लिए जाएंगे। ओके सर ओके थैंक यू सो मच। डॉक्यूमेंट भेज दीजिए आपको कॉल आ जाएगा।
ਤੁਹਾਡਾ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਆਪਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਆਪਦਾ ਕੰਪਲੀਟ ਸੀ ਵੀ ਆਪਦਾ ਬਾਇਓਮੀਟਾ ਆਪਦੇ ਆਇਲਸ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦਸਵੀਂ ਬਾਰਵੀਂ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਕਾਗਜ਼ ਭੇਜੋ ਅਸੀਂ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਜੀ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਾਹਿਲ ਹੈ ਮੈਂ 2019 ਚ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਚ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਹਿਲ 70% ਹੈ ਤੇ 12ਵੀਂ ਚ 80% ਹੈ ਨਾਨ ਮੈਡੀਕਲ ਚ ਸਾਹਿਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਸਰ ਮਤਲਬ ਬਾਹਰ ਦਾ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਮਤਲਬ ਵੀ ਐਮ ਬੀ ਏ ਵਗੈਰਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਵੀ ਸਾਹਿਲ ਸਾਡੇ ਸਾਡੇ 6 ਬੈਂਡ ਆਇਲਸ ਤੇ ਲੈ ਲਾ ਮਾਸਟਰ ਡਿਗਰੀ ਚ ਦਾਖਲਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਵੈਨਕੂਵਰ ਜਾਂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਚ ਸਿਰਫ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਆਇਲਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ ਬੀਬੀਏ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਉਹਦੇ 6th ਓਵਰਆਲ ਆਏ ਸੀਗੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਨਾ ਜੀ ਉਦੋਂ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਸਸਪੈਂਡ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਉਹ ਫਾਈਲ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕਾਲਜ 'ਚ ਲਾ ਲਓ ਹਾਂਜੀ ਅਤੇ ਸਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਚਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਾਲ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਦੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇਖੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਕਾਲ ਕਰਦਾ ਸਰ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਲਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਸਰ ਅਤੇ ਫਾਈਲ ਵਿਡਰੋਅ ਕਰਕੇ ਲਾ ਸਕਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁਆਰਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਲਾ ਦਿਆਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬੱਚੇ ਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਸੈਂਡ ਕਰੋ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਕਰਾ ਕੇ ਦਿਆਂਗੇ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਰ ਇਸੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਵਟਸਐਪ ਕਰਦੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇਸੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਕਾਗਜ਼ ਭੇਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸਮੱਸਿਆ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਫਾਈਲਾਂ ਫਸੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮੋਂਟਰੀਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਬਾਪ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸਾਰੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾ ਪਾਵਾਂਗੇ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਵਾ ਪੈਸੇ ਉਦੋਂ ਦੇਣੇ ਆ ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਹਰਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਰ ਮੈਂ 2019 ਵਿੱਚ ਸਰ ਪਲੱਸ ਟੂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਸਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਪੀ ਟੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਪੀ ਜੀ ਦੇ ਸਰ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਵੈਸੇ ਹਾਂਜੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਓ 55 ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਣ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀ ਟੀ 'ਚ $12,000 ਫੀਸ ਹੈ ਕਾਲਜ ਦੀ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਵਾਂਗੇ ਓਕੇ ਸਤੰਬਰ ਮਿਲੇਗਾ ਪੀ ਟੀ ਦਾ ਪੇਪਰ ਦੇ ਲਓ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਲਿਓ ਇਕਬਾਲ ਜੀ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਮੈਂ 2016 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੱਸ ਟੂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਜੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਮੇਰੀ ਜੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜੀ 54% ਆ
ਥੋੜੀ ਆ ਬੈਂਡ 6 ਇੰਚ ਲੈ ਕੇ ਲਾਇਓ ਠੀਕ ਆ ਤੇ 6 ਇੰਚ ਨਾ ਲਾ ਵੀ ਜਾਊਂਗਾ 6 ਦੇ ਸਾਡੇ 6 ਇੰਚ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ 6 ਇੰਚ ਲੈ ਆਓ ਬਾਕੀ ਕੰਮ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਵੀਜ਼ਾ ਲਵਾ ਦੇਣਾ ਚਲ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਮੈਂ ਗਿਆ ਯਾਰ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡਾ ਜੀ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਸਾਡੇ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਥੋੜੀ ਹੈ ਤੂੰ ਕਰ ਆਇਲਸ ਕਰ ਬਾਕੀ ਕੰਮ ਸਾਡਾ ਆਇਲਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਠੀਕ ਆ ਸਰ ਜੀ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿਹੜਾ ਕੋਰਸ ਮਿਲੂਗਾ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਲੱਗਣਗੇ 10 ਤੋਂ 15 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਲੱਗੂਗਾ ਜੀ ਆਈ ਸੀ ਪਾ ਕੇ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ ਠੀਕ ਆ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੂਨ ਵਿਚ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਓਹਨੂੰ ਕੋਈ ਡਿਪਲੋਮਾ ਵਗੈਰਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿਚ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਬੈਚਲਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਭਾਜੀ ਫਿਰ ਡਿਪਲੋਮੇ ਚ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਕੋਈ ਮਾਸਟਰ ਡਿਗਰੀ ਜਾਂ ਪੀਜੀ ਕੋਰਸ ਲਓਗੇ ਫਿਰ ਵੀਜ਼ਾ ਆਊਗਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਪੀਜੀ ਕੋਰਸ ਲੈਣਾ ਜੀ ਪੀਜੀ ਕੋਰਸ ਹਾਂਜੀ ਪੀਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਲਿਓ ਸਾਲ ਦਾ ਕੋਰਸ ਲੈ ਲਿਓ ਮਿਲ ਜੂਗਾ ਜੀ ਵੀਜ਼ਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਬੈਂਡ 6.5 ਆਣ ਫਿਰ ਲਾ ਲਓ ਕੇਸ ਹਾਂਜੀ 6.5 ਬੈਂਡ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹਾਂਜੀ 6.5 ਬੈਂਡ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਜੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਈਵ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਬੈਠਿਆਂ ਹੀ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਲਿਖੋ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੁਝਾਅ ਭੇਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਵਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵਟਸਐਪ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੰਦੀਪ ਆ ਸੰਦੀਪ ਜੀ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਰ ਐਕਚੁਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵਾਈਫ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਗਏ ਆ ਸਪਾਊਸ ਜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਤੇ ਸਰ ਉਹ ਸੀ ਡੀ ਏ ਕਾਲਜ ਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੱਡੀ ਉਹ ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ ਠੀਕ ਆ ਜੀ ਅਤੇ ਸਰ ਹੁਣ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਇਹ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਮੈਰਿਜ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਸੀ ਜਨਮ ਜੀ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਗਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਫਾਈਲ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨਿਕਲੀ ਸੀ ਸਰ ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਲਾਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਰਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦੇਖੋ ਹਜੇ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਸਪਾਊਸ ਦੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਜੇ ਨਾ ਲਾਇਓ ਫਾਈਲ ਓਕੇ ਸਰ ਹਜੇ ਵੇਟ ਕਰ ਲਓ 2 ਮਹੀਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇਖਣ ਦਿਓ ਮਾਹੌਲ ਕੀ ਬਣਦਾ ਅੱਗੇ ਓਕੇ ਸਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਰੂਲ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਬਣ ਰਹੇ ਆ ਰੋਜ਼ ਗੌਰਵ ਜੀ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਰ ਮੈਂ ਯੂਐਸ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਬਾਰੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਗੌਰਵ ਕਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਵਾਈਫ ਲਈ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਣਾ ਸਪਾਊਸ ਕੇਸ ਸਪਾਊਸ ਕੇਸ ਲੱਗਦਾ ਯੂਐਸਏ 'ਚ ਉੱਥੇ ਇਕੱਲਾ ਜਾਣਾ ਪੜਨ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਬਸ ਅਤੇ ਯੂਐਸਏ 'ਚ ਇਕੱਲਾ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਇਕੱਲੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸਪਾਊਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਪੈਸੇ ਔਰ ਸਮਾਂ ਨਾ ਖਰਾਬ ਕਰੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜੀ ਆਇਲਸ ਕਰ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜ ਮਾਈਲਸ ਕਰ ਲਿਆ ਮੇਰੇ 7 ਬੈਂਡ
ਦੱਸੋ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਸਰ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਫਾਈਲ ਲਗਵਾਉਣੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਵੀਜ਼ਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਫਾਈਲ ਲਗਾਉਣੀ, ਵੀਜ਼ਾ ਆ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ, ਕੀ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਕੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਆ ਜਾਏਗਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਮਾਸਟਰ ਡਿਗਰੀ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਹੈ MBA ਵਾਸਤੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸਪਤੰਬਰ ਇਨਟੇਕ ਅਪਲਾਈ ਹੋਏਗਾ, 15,000 to 20,000 ਡਾਲਰ ਫੀਸ ਹੋਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਜਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਹੁੰਦਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਲਓ, ਜੇ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਲਾਈਟਾਂ ਫਲੂਟਾਂ ਚੱਲ ਪਈਆਂ, ਫਿਰ ਸਤੰਬਰ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਓਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਕਿੱਦਾਂ ਸੈਂਡ ਕਰਨੇ ਆ? ਤੁਸੀਂ ਵਟਸਐਪ ਇਸੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਆਪਦੇ ਸਾਰੇ ਕਾਗਜ਼ ਸੈਂਡ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵਟਸਐਪ ਭੇਜਣੇ ਆ? ਠੀਕ, ਹਾਂਜੀ ਵਟਸਐਪ ਕਰ ਦਿਓ ਆਪਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਸਾਰੇ। ਓਕੇ ਸਰ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ ਅੱਜ ਵੀਜ਼ੇ ਵਾਸਤੇ? 6.62 ਤੁਹਾਡੇ ਆਇਲਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, 12th ਕਲਾਸ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਜੀ, ਵਿਨੇ ਬੋਲਿਆ ਜੀ, ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਸਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਕੈਨੇਡਾ ਬਾਰੇ। ਕਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ? ਸਰ ਮੈਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ 2018 ਵਿੱਚ, ਸਰ ਮੈਂ DCA ਕੀਤੀ ਹੈ 2020। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਪਲੱਸ ਟੂ 'ਚ ਨੰਬਰ ਕਿੰਨੇ ਆ? ਸਰ 60%। 60%, ਆਇਲਸ ਕਿੰਨੇ ਬੈਂਡ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ? ਨਹੀਂ ਸਰ, PT ਕਿਤੇ ਸਰ 68 ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ। 58? ਨਹੀਂ ਸਰ 68। 68, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵਾ ਜੀ, ਕਰ ਲਓ ਅਪਲਾਈ, ਆ ਜਾਊਗਾ ਵੀਜ਼ਾ, ਆ ਜਾਊਗਾ। ਦੱਸੋ ਕੀ ਵਹਿਮ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ? ਸਰ ਅੱਗੇ ਆਪਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ, ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਵੀਜ਼ਾ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੇਸ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਾਗਜ਼ ਭੇਜੋ, ਮੈਂ ਕਾਗਜ਼ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪਤੰਬਰ ਮਿਲੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਧੰਨਵਾਦ। ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵਟਸਐਪ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਗਜ਼ ਦੇਖ ਕੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਮਿਲੇਗੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਅਮਰਜੀਤ, ਕਿਆ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜੀ? ਸਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵਿਦਆਊਟ ਆਈਲੈਟਸ ਵੀ ਕਿਆ ਯੂਰਪੀਅਨ ਕੰਟਰੀ ਜਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ? ਜਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਰੋਨਾ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਅਪਲਾਈ ਹੋਊਗਾ ਜੀ, ਹਜੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਪਿਆ ਜੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਜੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਲੋਕੇਸ਼ ਹੈ ਜੀ। ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ? ਹੈਲੋ, ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਵਿਨੇ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਦੱਸੋ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਸਰ ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਏਜ ਹੈ 36। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਹ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੂੰ, ਮੇਰੀ 38 ਏਜ ਹੈ। ਸੋ ਹਮ ਔਰ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਨੇ 2005 ਮੈਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰੀ ਸੀ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਵਰਕਿੰਗ ਹੈ ਕਿ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫ ਹੈ? ਸਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਸਕੂਲਿੰਗ ਮੈਂ ਥੀ, ਸਕੂਲ ਥੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ, ਬੱਚੋਂ ਕਾ ਸਕੂਲ ਥਾ, ਕਿਡਸ ਕਾ ਸਕੂਲ ਥਾ, ਤੋ ਹਮਾਰਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗ ਸਕਤਾ ਹੈ। ਅਭੀ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਨੇ ਜਨਰਲ ਦਿਆ ਹਾਈਟ ਕਾ, ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, 5.5 ਬੈਂਡ ਹੈ। ਉਨਕੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਿਤਨੀ ਹੈ, ਪੜ੍ਹੇ ਕਿਤਨਾ ਹੋਏ ਵੋ? ਮੈਂ ਵੀ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੂੰ, ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਵੀ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋ ਗਈ। ਆਪ ਐਮਐਡ ਕੇ ਲੀਏ ਅਪਲਾਈ ਕਰਾ ਲੈਣਾ ਵਾਈਫ ਕੋ, ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਬੈਂਡ 6.5 ਚਾਹੀਏ ਹੋਂਗੇ। ਓਵਰਆਲ 6.5 ਕੀ ਹੈ? 6.5 ਚਾਹੀਏ ਹੋਂਗੇ, ਫਿਰ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਧੰਨਵਾਦ। ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵਟਸਐਪ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਨੂੰ ਆਪਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਭੇਜਣੇ ਹੈ। ਮਾਫ਼ੀ ਚਾਹਵਾਂਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾਏ। ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਵਟਸਐਪ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੈਨੂੰ ਆਪਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਭੇਜੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ CV ਭੇਜੋ, ਬਾਇਓਡਾਟਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ 12th ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦੀ ਕਾਪੀ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਇਲਸ ਅਤੇ ਬੈਂਡ ਦੀ ਕਾਪੀ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਜੇ। ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜੋ, ਅਸੀਂ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਫੋਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਫੀਸ 12,000 to 15,000 ਡਾਲਰ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਪੈਸੇ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
हेलो टोरंटो या वैनकूवर भेजांगे सितंबर इनटेक च बच्चा तुहाडा चला जाएगा ਬਾਜੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕਾਲਜ ਕਿਊਬਿਕ ਤੋਂ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਮਿਲਦੀ ਪਈ ਜੀ ਉੱਥੋਂ ਕਿਊਬਿਕ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਵੀਜ਼ੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਜੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਤੰਬਰ 2020 ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਆਈ ਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਕਾਗਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਵਟਸਐਪ ਤੇ ਭੇਜੋ ਅਸੀਂ ਕਾਗਜ਼ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਭੇਜ ਹਾਂਜੀ ਇਸੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਭੇਜ ਦਿਓ ਸਰ ਅਸੀਂ ਨਾ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਦਾ ਇੱਥੇ ਗੈਪ ਵਧੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਖੁਦ ਵੀ ਬੜਾ ਆਈਸੀਐਸਈ ਬੋਰਡ ਦਾ ਪੜਿਆ ਹੋਇਆ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਭੈਣ ਜੀ ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਾਗਜ਼ ਭੇਜੋ ਮੈਂ ਵੀਜ਼ਾ ਲਵਾ ਕੇ ਦਊਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ सर दीपांशु ने नजर मेरा दीपांशु भाई क्या जानना चाहते हैं सर मैंने फाइल लगाई है कनाडा की नायग्रा कॉलेज है सर जो टोरंटो में जो नया खुला है प्राइवेट कॉलेज में कैंपस है उसकी प्राइवेट कॉलेज है सर वो प्राइवेट कॉलेज ने ना कोर्स लिया है नायग्रा कॉलेज का टोरंटो के अंदर कोई कॉलेज नहीं है टोरंटो में नायग्रा कॉलेज नायग्रा में है जो टोरंटो में अभी नया खुला है वो एक प्राइवेट कॉलेज ने उसके कोर्स चालू करे फिर सर वो मैंने फीस भर दी सर उसकी कल अरे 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 कहाँ फंस गया यार अब अच्छा बता क्या जानना चाहता है सर मैंने फीस भी भर दी और क्या नाम लेते हैं सर आज जीआईसी भी भर दी और मेरे 65% है कॉमर्स में 12th से आईसीएसई बोर्ड से हां सर आईसीएसई तो वीजा चांसेस होते हैं नंबर अच्छे हैं तुम्हारे और बैंड कितने हैं तुम्हारे बैंड सर पीटी में 69 पॉइंट्स है 7 बैंड है सर हां ठीक है हो जाएगा फिर तो एसओपी अच्छे बनाना अच्छे से अच्छा एसओपी सही बनाई है सर और जैसे सर मेरे बायोमेट्रिक और मेडिकल रहता है तो फिर मतलब आज एम्बेसी में सर 2 घंटे बाद वो चली जाएगी सर फाइल हां फाइल भेज दे फिर जैसे ही ये बायोमेट्रिक ओपन होंगे तुझे लेटर आ जाएगी बायोमेट्रिक की और सर जैसे सर अगर जो मतलब 2-3 महीने ओपन नहीं हुई मतलब बायोमेट्रिक मेरी हुई नहीं तो फाइल पेंडिंग रहेगी फाइल नहीं जाएगी एम्बेसी ने बोला था 15 मई तक कंप्लीट फाइल चाहिए कंप्लीट फाइल में बायोमेट्रिक होता है ठीक है सर तुम्हारी फाइल सर, ये जो 15 मई वाली स्कीम निकली थी उसमें नहीं लग रही तुम्हारी फाइल ठीक है और सर एक बात और अगर जैसे मेरे 2-3 महीने तक मतलब अगस्त तक मेरे मतलब फाइल पेंडिंग ही रही और फिर जाते मेरे को सितंबर इनटेक मतलब उसमें तू ना काम कर मेरा भाई कहाँ से बोल रहा तू मैं सर हरियाणा से बोल रहा हूँ सर करनाल से तू एक काम कर तू 3-4 यूनिवर्सिटियाँ खुद ढूंढ के ना जो तुझे अच्छी लगती है यूनिवर्सिटी की फीस होती है $50 $100 ऑफर लेटर की हाँ जी तू 2-3 यूनिवर्सिटियों में ना जनवरी इनटेक के लिए ऑफर लेटर के लिए पैसे खुद डाल दे खुद अप्लाई करके रख कल को अगर रिफ्यूजल आता हुआ तो कम से कम जा तो पाएगा ना ठीक है और सर पक्का ये कंफर्म है ना कि जो नायग्रा कॉलेज है जो डाउनटाउन में है सर वो चेक कर ले उसकी बिल्डिंग कुछ नहीं है वो सिर्फ 2 कमरे में कॉलेज खुला हुआ है अच्छा जी तू गूगल में चेक कर जाके एड्रेस डाल के देख बिल्डिंग नजर आएगी तुझे कोई उसकी प्ले ग्राउंड नहीं है कोई उसका ग्राउंड फ्लोर नहीं है चबारे में 2-4 कमरे का कॉलेज होगा जी कोई सर वैसे मतलब क्या लगता है आपको चांस है वीजा तेरे प्रोफाइल अच्छी है प्रोफाइल पे वीजा मिलता है तू अच्छा स्टूडेंट है जेन्युइन बच्चा है हो सकता है तेरा वीजा आ जाए बट तू अपना बैकअप के लिए ना 2-3 यूनिवर्सिटियों में अप्लाई जरूर कर दे तेरे नंबर अच्छे हैं बैंड अच्छे हैं तुझे एडमिशन मिल जाएगी आराम से ठीक है सर कैसे ट्रांसफर हो जाएगी सर वो फीस हां बाद में कुछ तो होगा अगर वीजा नहीं आया तो तेरे पास बैकअप तो होगा ना हाँ जी हाँ जी ठीक है थैंक यू मेरा भाई सो थैंक यू वेरी मच कल फिर मिलांगे इसी समय कुछ इदा दे ही तुहाडे नाल फिर दोबारा गल करांगे अज दा दिन इत्थे ही विराम करांगे सो थैंक यू वेरी मच टू ऑल ऑफ यू जिन्हें भी जुड़े तुसी
ਇਹ ਲਾਈਵ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਜੋ ਹੋਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਤੱਕ ਸਹੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ। ਸਾਡਾ ਇਹ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਬੈਠਿਆਂ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਪਾਵੇ। ਸੋ ਵਿਸ਼ਿਜ਼ ਯੂ ਵੰਸ ਅਗੇਨ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਿਲਣ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲੱਗ ਜਾਣ। ਮੈਂ ਲਊਂਗਾ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਧੰਨਵਾਦ।